ने तो जल्दी से जेब गरम करो। कल अरे चाचा मैं तो कहता हूँ इंसान के मार के पिछवाड़े से दे दो और एक घुटने में मारा ताकि इनका दिमाग घुटने से होता है तो इनके दिमाग में चले। मतलब एक बात बताओ कि ये चूती वाली हरकत की ना, इससे साबित हो जाएगी ये छक्के हैं। बात तो सही है। दूसरी लेके दो अब। 1 महीना पहले तो दिलवाइए तुझे। ओ डियर डैड, मॉडल पुराना हो गया। अबे चमचूती ईशान भाई, जैसे आप तुम जिद कर रहे हो ना उससे ज्यादा तुम्हारे बाप का ही मॉडल पुराना हो चुका है, तो अपनी माँ से दूसरा बाप मांग ले। पॉप लाओ जेब गरम करो। चीजें मैं तो कहता हूँ इस बार ईशान के पिछवाड़े जेब में आगे लगा दो, इसके संग संग पिछवाड़ा जेब भी और ईशान भी हमेशा के लिए गर्म हो जाएंगे। मैं सुबह से इतनी मेहनत करके अपनी कमर तोड़वा के यूरोप। तो कैसे देख सकते कि ईशान को हम लोग हंसाने का कितना डेडिकेशन है, मतलब कि अपनी कमर तोड़वाने के बाद भी पता नहीं कैसे वो हम लोग को हंसाने का कॉन्फिडेंस लेके आया।